आज मैं आपको बताता हूँ रेंज रोवर ईवोक। कभी भी आप रास्ते में या कहीं भी आपको प्रॉब्लम आवे कि आपकी गाड़ी बंद हो गई है तो आप इसको न्यूट्रल कैसा करें। ये देखिए, ये रेंज रोवर की ईवोक है। इसके अंदर कोई लीवर वगैरह नहीं दिया हुआ है जिससे आप इसको न्यूट्रल कर पाओ। ठीक है, सबसे पहले आप इसका इग्निशन ऑन करिए। ठीक है, फिर उसके बाद में आपको ब्रेक पैडल पुश करना है। फिर ये प्लस का ये है, प्लस माइनस का, ये प्लस को आपको ऐसा दबा के रखना है। ठीक है, तो आपका देखिए यहाँ पे ये आपका लीवर बाहर आ जाएगा। बस 10 सेकंड के लिए होल्ड करना है आपको। ये देखिए, फिर आप इसको आसानी से न्यूट्रल कर सकते हैं। ओके, थैंक यू गाइस।